ओम शांति। मैं अनुरोध करती हूँ सबसे पहले हमारे बीच उपस्थित बहुत ही अनुभवी कई ऐसे पेशेंट्स को आपने अपने प्रेम, अपनी शक्ति और अपने व्यवहार द्वारा एक नई अद्भुत डीलिंग, डिवाइन हीलिंग प्रदान की। आप पिछले, मैं समझती हूँ कि 30 वर्षों से भी अधिक नर्सिंग में समर्पित हैं। आप बहुत, जिसको कहें कि डॉक्टरेट आपने किया है, पीएचडी, आप बम्बई में प्रिंसिपल नर्सिंग भी रही, आप डीन होकर रिटायर्ड हुई और आपने एक संकल्प ले लिया जब आप माउंट आबू ग्लोबल हॉस्पिटल में आई कि अब मुझे अपना जो जीवन है वो पेशेंट्स की सेवा में समर्पित करना है। और वहाँ से एक नया इतिहास शुरू हो गया डॉक्टर इंदु के जीवन में। तो आइए हम सुनते हैं डॉक्टर इंदु से उनके अनुभव के वो क्षण, व्हाट इज डिवाइन हीलिंग। Good evening to everybody, distinguished nursing colleagues and my dear divine brothers and sisters. It is my great pleasure to share my views on the topic, that is divine healing in a nursing. There is a saying that where there is a health, there is a hope, and where there is a hope, there is everything. Good health should be the highest priority. Good health is a nothing but a holistic health. Holistic health includes physical, mental, social, emotional, and psychological health. The nursing dimension in our healthcare system is spiritual, that is divine healing. Healing means to make whole, and it is the process of restoration of health from an unbalanced disease or damaged organism. Healing means the repairing of living tissue and organs as a whole and resumption of normal functioning. Healing is a natural process. It is the flow of energy between the health and the recipient that deals with a disease and frees your natural resources to work in the most effective way. When a healing takes away the pain, anguish, suffering, and anxiety of the patient, it is called divine healing. The divine healing in the nursing is the need of the hour. Divine healing in the nursing is increasingly gaining prominence as a way to restore wholeness and promote health and well-being of a patient. When healing enables you to connect to your inner self, achieving harmony between your mind, body, and spirit. Nursing is a whole profession, and divine care in a nursing has its own rewards. Divine care in a nursing focuses on responding to a client's expressed needs based on a relationship of a trust between the nurse and client. In order to provide divine healing to your patients, you need to first
practice it upon your own self by empowering yourself with a divinity or divine values like love, peace, honesty, responsibility, humility, tolerance, cooperation, and happiness. As you have been taught here, to quote a saying from one of our great spiritualist, Gulzar Dadiji, who is the additional head of Brahma Kumaris, said, divine values in a profession are obtained through God's company. Love is the best meditation and medication for healing the heart. The heart is the center of love and it enhances the healing process. Happiness comes by pure and positive thoughts. We can achieve these divine values by knowing and having the contact awareness of myself and the Supreme Soul, who is the ocean and bestower of these divine values. When the patient is experiencing illness, he has a certain needs like physical, social, emotional, and psychological. We as the health carers need to be competent and also to be caring by adopting a caring attitude. To be caring means being respectful, kind, and compassionate, being reassuring and optimistic, listening with attention without judgment. Thus, the attending their needs, the health provide benefits and so do their patients. I would like to share my personal experiences while caring my dear patients. I often use many different ways to provide gentle, genuine, and a tender loving care with a zeal, enthusiasm, positive approach to my dear patients. I give time to them. I sit with them, listen to their needs and problems, and offer my individualized care accordingly, which suits them with the humanistic touch. Whenever I have offered tender loving care, I have always done it with something extra. That is, whenever I do anything for the patient, I add something extra. That is, by being extra kind, giving extra care to meet their special needs and problems, and being extra cooperative, which in turn helps patients speedy recovery by their overcoming fear, tension, anxiety, and uncertainty. They feel better, mentally sound, satisfied, peaceful, hopeful, confident, and cheerful. Their stay becomes more comfortable and homely with a greater sense of belonging. We need to be role model like our Reverend Florence Nightingale and Saint Mother Teresa. We need to play different roles in our nursing career like a mother, sister, educator, counselor, and solicitor. We all health carers need to incorporate these feelings deep within us like, God, make me an instrument of your health. Where there is a sickness, let me bring care. Where there is an injury, aid
where there is a suffering is, where there is a sadness, comfort, where there is a despair, hope, and where there is a death, acceptance and peace. For successful divine healing in the nursing, we should pay attention and make efforts in strengthening the relationship not only with the patient but with his friends and his relatives. While providing nursing care, I often use one word which is very dear to me, and that is hard. Hard means H-A-R-D. H for head, heart and hands, A for attitude, ability and awareness, R for respect, regard and retrospect, and D for dignity, dedication and devotion. Last, but not the least to say, my first gurus are my parents, my teachers, my divine dadijis, and God as my companion. Here I want to share with you my golden thoughts. That is, work is my dress, work is my costume, satisfaction is my ornament, nursing is my bread and butter, love is my breath, and smile, let us always meet each other with a smile, for the smile is the beginning of love, and spread the love everywhere you go. I am sure that when you return after attending this conference, you will implement these spiritual experiences in your personal and professional life. Thank you. Do come again. With love, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti. Thank you. Bahut bahut dhanyavad Dr. Indu. Divine healing in nursing profession, ye shabd jo hai wo bahut hi adbhut hai, jaise aapne iska arth kai baar suna hoga. Divine means हिंदी में जिसको हम दिव्य कहते हैं, ये एक ऑलमाइटी परमात्म शक्ति से जुड़ा हुआ एक शब्द जिसको कहते हैं. जब दुआ जो है, जहाँ दवा काम नहीं करती है वहाँ दुआ काम करनी शुरू होती है, वो एक डिवाइन हीलिंग होनी शुरू हो जाती है जीवन में. जहाँ होपलेस केसेस होते हैं, आज भी जब लगता है कि अब कुछ नहीं हो सकता है, तो उस समय लोग कहते हैं कि ईश्वर को याद करो, जरूर कुछ चमत्कार होगा. लेकिन ये वास्तविकता है हमारे जीवन की कि ईश्वर जो है वो इम्पॉसिबल को पॉसिबल कर देता है. इट इज़ लाइक अ मिरेकल. यू कैन हील योर लाइफ is one of the best seller book author Lewis, उन्होंने लिखा है बहुत सुंदर शब्दों में कि कैंसर जैसे पेशेंट्स को भी अगर हम अपनी लाइफ से गुस्से को निकाल दे. कैंसर क और क को लेके उसने एक बात लिखी कि क्रोध से कैंसर को निकाला जा सकता है. हमारे बीच जो नफरत की भावना है, वैर है, उसको अगर हम निकाल देते हैं तो हमारा माइग्रेन और हेडेक ठीक हो सकता है. उसने चार बातें लिखी जो हमारे ईश्वर विश्वविद्यालय में हमारी प्रतिदिन की शिक्षा के रूप में है कि हम अपने जीवन में वर्तमान में जिए. दूसरी बात कि अतीत को भूले. व्हेन द हीलिंग स्टार्ट्स, व्हेन वी फॉरगेट अवर पास्ट, अगर हम पास्ट को पकड़ के रखते हैं तो हम अपने जीवन में हीलिंग, हम अब स्वस्थ व्यक्ति भी अपने आप को अस्वस्थ अनुभव करता है.
और साथ ही साथ हम अपने जीवन में तीसरी बात आशा को न छोड़े। हीलिंग शब्द जो है उसमें चार अल्फाबेट अपने अंदर वंडरफुल मैसेज देते हैं। एच का मतलब है होप। नेवर नेवर लूज होप इन योर लाइफ। कभी भी आशा नहीं छोड़े। कितनी बार कोलंबस के जीवन के अंदर लोगों ने उसको कह दिया कि लौट जाओ, जिस यात्रा के लिए तुम निकले हो तुम उसमें असफल रहोगे, लेकिन उसके साथ ही छोड़कर चले गए। लेकिन कोलंबस नहीं हारा और उसने एक नया प्लेनेट, नया देश, आप सभी जानते हैं, उसकी खोज कर ली। व्हाट वाज देयर, नेवर नेवर लूज योर होप। ई का मतलब है इमोशनल एनर्जी। जब जब हम अस्वस्थ होते जीवन में, उसके पीछे आज की साइंटिफिक स्टडीज कहती है कि हमारे इमोशंस, हमारी वो भावनाएं जुड़ी हुई हैं कि जिससे हम सिक होना शुरू कर होते हैं। और जैसे ही हमारे अंदर एक डिवाइन एनर्जी आ जाती है, परमात्मा की शक्ति भर जाती है, वहाँ एक हीलिंग का चमत्कार शुरू हो जाता है। उसके आगे का शब्द है ए। ए का मतलब है अटेंशन और अलर्ट। जब हम अपने जीवन के अंदर ये ध्यान रखते हैं कि जैसे ही कोई नकारात्मक सोच, कोई ऐसा भाव आ गया, अगर हम उसको स्वीकार करते चले जाते हैं तो हमारे जीवन में हम अस्वस्थ हो जाते हैं। इसीलिए सोक्रेटिस और कई भाषाओं में ये बात को कहा गया, हील दाय सेल्फ, नो दाय सेल्फ। पहले स्वयं को हम स्वस्थ करें। और लास्ट वर्ड है एल। एल का मतलब है लव। लव माई सेल्फ, अपने को और पेशेंस को, जो है दोनों को हम प्रेम करें। यानी कहने का भाव है उनके प्रति स्नेह का भाव। अभी हम इस सेशन को थोड़ा और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए एक टॉक शो और डायलॉग के रूप में लेंगे, जिससे कि आपको थोड़ा अलग इस सेशन का अनुभव हो। तो मैं सबसे पहले क्वेश्चन करूंगी सिस्टर मटिल्डा, जिनको कि आप अलग अलग सेशंस में देख चुके हैं, लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगी कि सिस्टर मटिल्डा जो हैं एक डिवाइन हीलिंग का प्रैक्टिकल एग्जाम्पल। आप 20 साल से भी अधिक समय से हमारे ग्लोबल हॉस्पिटल एंड रिसर्च सेंटर में नर्सिंग एजुकेटर, नर्सिंग कंसल्टेंट और साथ ही साथ आप पॉजिटिव थिंकिंग कोर्सेज के द्वारा प्रैक्टिकल डिवाइन हीलिंग दे रही हैं। आप वहाँ पर नर्सिंग हॉलैंड में नर्सिंग प्रिंसिपल भी रही और आपने बहुत सुंदर अपनी विचारों के अनुभवी बुक लिखी, बिहाइंड द इल्यूजन्स, जिसमें उन्होंने ऐसे कई अपने जीवन के अनुभव शेयर किए। तो मैं अब सिस्टर मटिल्डा से ये प्रश्न करना चाहूँगी, सिस्टर मटिल्डा, व्हाट डू यू थिंक दैट इन योर लाइफ यू हैव मेट मैनी पेशेंट्स एंड यू हैव गिवन डिवाइन हीलिंग टू मैनी ऑफ देम थ्रू द पावर ऑफ गॉड, सो व्हाट इज योर एक्सपीरियंस दैट व्हाट इज डिवाइन हीलिंग? ओम शांति, थैंक यू फॉर दिस क्वेश्चन। Divine healing I have seen in my practical life has to do with how you transfer your own feeling of love and peace and happiness to others, and also how you are open and compassionate towards other people, and how to learn to listen. Listening without judgment, without having your own story in your head, is a very important part of our nursing career. To listen to a patient and to feel what their needs are without judgment is divine healing. What I've learned after I became Brahma Kumari is that
we are as souls, God's children. That means that we have the qualities of God in us. Love, peace, happiness, it's all available. You just have to make it stream. And that is what I learned to practice. And when I did the classes in Amsterdam, Holland, called the positive thinking classes, I did that 5 times to learn myself how to think continuously positive, all the time. I was convinced that that was the only way to have a peaceful life and also to make others around me peaceful. So I was thinking that Dr. Indu and myself, we started courses for the nursing assistances, first of all, in Global Hospital. And I started to give them, after our working time, positive thinking classes, just for me also to practice. And the children or the students loved it so much, and so did I. So we were also trying it and practicing it on the patients and their relatives. And what we were thinking is giving these classes actually to the patients in the evening. After our daily work, we would make a group of patients, and we would give them positive thinking classes, and especially also to ask them how they felt about the illness, and how to make them peaceful, and give blessings to the doctors, the nurses, and to themselves, how their body starts healing when you yourself are also positive, your cells are becoming positively charged. So we explained this to the patients also, if they wanted to learn to meditate, then that was also possible. Thank you, Sister Mathilde. It is very interesting that she said that, you know, during her sessions of positive thinking, she has given through those sessions a kind of a divine experience to them. But I am coming back to one of the specific I want to ask Sister Mathilde, because she, I've seen her taking such sessions from many years. So Sister Mathilde, can you share that? Can you share the any specific experience of a patient when you introduced him or her a positive thinking and you took classes, so some healing started taking place during those meditation sessions? Yeah, I noticed that, and I've not proved it scientifically, but I noticed that patients are happier, but also it seems as though their discharge, so recovery rate, was faster than other patients. I could notice that. And I remember that at that time, Jack Disby, our senior brother, he said, "You have to prove it, otherwise the world will not believe it, that it helps them to recover faster." And so, but we all know that when you give positive thinking, when people really accept it as a part of their own healing power, then I started always with asking them, what is positive thinking? What is positive? And then people would find it difficult to think what is positive, because most people think when they are ill, negative about themselves, and they have negative thoughts. So, and then we made a list of what is positive and what is negative. And so all those 5 vices, what we know of, they of course, very easily they could remember. But thinking positive, love yourself the way you are sick now, it's okay, you have time for rest, and there is a meaning to everything in life. Accept it and make yourself better, and think about yourself as a healing power. The body heals itself with the aid of medicine and the treatment you undergo. So I could see that patients who could be very anxious before, they became very peaceful. Or they were, like Dr. Indu also said, maybe they were hopeless, and you can give them hope by helping to recover and by helping to accept themselves as they are.
And it was a lot of fun to teach other students and staff also to give these classes daily. It is very interesting that मैं हिंदी में बताना चाहूँगी कि इन्होंने जो एक बात बहुत अच्छी बताई कि जब ऐसे patients, क्योंकि मैं इसीलिए इनसे ये प्रश्न पूछा कि global hospital के अंदर जहाँ पर हम तीनों ही हैं वहाँ पर हम practically जो है meditation के द्वारा हम देख रहे हैं कि ये patients जो हैं वो और अधिक कम समय में जल्दी ठीक होने की जो बात है हीलिंग प्रोसेस फास्टर हो रहा है और आपको जानकर अच्छा लगेगा कि हमारे ग्लोबल हॉस्पिटल में अक्टूबर 91 हम लोग ये 25 साल पूरा कर रहे इट इज़ अवर सिल्वर जुबली सेलिब्रेशंस उसके लिए आप तालियां बजा सकते हैं कि नर्सिंग कॉन्फ्रेंस हमने सिल्वर जुबली ईयर में रखी और ये बात मैं बहुत कॉन्फिडेंस के साथ आपको बताना चाह रही हूँ कि जब हमने ग्लोबल हॉस्पिटल शुरू किया अक्टूबर 91 में शायद बहुत ही कम या तो भारत में ऐसे बहुत कम होगा कोई हॉस्पिटल जहां पर हमने मेडिटेशन रूम स्टार्ट किया और जब हमने मेडिटेशन रूम स्टार्ट किया और वहां पर हमारा स्टाफ हमारे पेशेंट्स रोज़ सुबह और शाम चाहे जितना भी समय उनको मिलता था वो आकर जब मेडिटेशन करते थे तो उनको इतना अच्छा लगता था आप में से कुछ लोग अभी शायद हॉस्पिटल गए भी होंगे और जाएंगे लेकिन वास्तव में ये रियलिटी है कि पेशेंट्स अपने पेन को दर्द को कम महसूस करते हैं और साथ ही साथ अब तो हमने हर वार्ड में हर फ्लोर पर हमारा मेडिटेशन रूम है और वो जो डिवाइन हीलिंग है जब पेशेंट वहाँ बैठता है क्योंकि प्रतिदिन हम मेडिटेशन सेशंस रखते हैं पॉजिटिव थिंकिंग रखते हैं और उस प्रकार से कि जो पेशेंट जो हैं वो अपने प्रति पॉजिटिव रहे वो ये ना सोचे कि मैं बीमार हूँ लेकिन जैसे आप नर्सिंग प्रोफेशन में हैं अगर आप भी उन पेशेंट्स को पॉजिटिव बात देते हैं कि नहीं आप पहले से बेहतर हैं पहले से अच्छे हैं आप बहुत स्वस्थ नज़र आ रहे हैं जब ये बात आप उनको शेयर करते हैं और उनको जैसे कि हमने हर रूम के अंदर एक जब आप पिक्चर देख रहे हैं परमात्मा जो ऑलमाइटी गॉड फादर शिव के रूप में आप देख रहे हैं वैसे ये यूनिवर्सल फॉर्म है तो ये हमने हर रूम के अंदर पॉइंट ऑफ लाइट लगाया हुआ है और मैं आपको सच में जब सिस्टर मटिल्डा ये बात शेयर कर रही थी तो मैं आपको सच में एक एक्सपीरियंस बताती हूँ कि 10-15 साल पहले जब ये शुरुआत हुई थी हमारे यहाँ पर सर्जरीज होनी शुरू हुई तो वहाँ का एक लोकल पेशेंट माउंट आबू का जो बिजनेसमैन था तो वो जब सर्जरी के लिए क्योंकि माउंट आबू में पहले हॉस्पिटल ही नहीं था और आसपास भी कोई हॉस्पिटल नहीं था तो उसको जब एडमिट किया गया तो उसमें काफ़ी भय था काफ़ी डर था और जैसे कि उसके मन में वही भावना तो उसने शेयर किया कि जब वो रात को सोया और वो जो सामने पिक्चर थी ऑलमाइटी की डिवाइन लाइट की वो उसकी तरफ देख ही रहा था और देखते देखते जैसे कि पूरी शक्ति उसके अंदर भरती गई और वो अपने शब्दों में उसने सुनाया कि जैसे ही वो शक्ति मेरी बॉडी में आई और मेरे अंदर का बिल्कुल ही डर भाग गया और जैसे कि आज मैं सर्जरी के बाद वो पेशेंट ने सुनाया कि मैं अपने आप को बहुत स्वस्थ और बहुत हल्का और बहुत अच्छा एम्पावर्ड फील कर रहा हूँ तो इस प्रकार के कई अनुभव है कि कैसे वो डिवाइन हीलिंग शुरू होती है हमारे जीवन के अंदर तो इस प्रकार के कई अनुभव हैं Yeah, what I wanted to add is that we have now developed a department of spirituality and well-being, which is run by a psychologist, BK, and all of us are helping give these classes to the patients, positive thinking, meditation, counseling, and the like. And so on a daily basis now, and also with research of before and after operation and so on. So research is going on of the well-being of spiritual healing. And we will publish it when it comes out as a publication.
But now, Bini Ben, I will ask you also something, because Bini Ben has done a lot of research, and she has done even her PhD in spirituality. So Bini Ben is our PR, or the public relation officer and mass media of our hospital. She has done an enormous amount of traveling and, you know, let everyone know in the world how our hospital is functioning. And she has also done her PhD, and I know how it feels when you are in a spiritual hospital. You want to do more and more. And I understood when she wanted to do her PhD that that was coming from her heart desire. So you can maybe tell us what you have been writing in your PhD book. Thank you very much. Acha lag raha hai na session ki hum log ek dusre se prashan bhi puch rahe, aur samay milega to hum aapke prashan bhi invite karenge is bare mein. Sister Mathilde ne ye prashan jo kiya hai vastav mein mere jeevan ka bahut, jisko kahe ki kai isse anubhav jude hue hain ki kaise divine healing possible hai, kyunki mujhe ye ek bahut acha mauka mila. I did the first PhD, doctorate in spirituality and universal values. और उसके बाद मैंने बुक भी लिखी अवेकनिंग स्पिरिचुअलिटी, जिसमें काफ़ी कुछ ऐसा डॉक्यूमेंट किया कि जब हमारे जीवन में हम मेडिटेशन करते हैं, हम पॉजिटिव रहते हैं, तो हम अपने आप को पहले से कहीं अधिक स्वस्थ अनुभव करते हैं. क्योंकि मैं जब 6 साल की थी तो मैं संस्था से जुड़ गई, मेरे पेरेंट्स भी इसी से जुड़े हुए हैं और परिवार के बाकी सदस्य, तो बहुत छोटी आयु में मेडिटेशन करने का मौका मिला ब्रह्म कुमारीज के हेडक्वार्टर माउंट आबू में. और ये एक अपने जीवन के डिवाइन एक्सपीरियंस में कहूँगी कि हमारे जीवन के अंदर ये ना केवल हमको डिवाइन एक्सपीरियंसेस देता है, लेकिन किसी भी प्रकार के चैलेंजेस को और किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम्स को हम बहुत अच्छी तरह से फेस भी कर पाते हैं, और भीतर से भी हम अपने आप को एम्पावर्ड फील करते हैं. जो सबसे अच्छी बात मुझे व्यक्तिगत जीवन में ये लगी कि यहाँ पर जो हम हीलिंग शब्द यूज़ कर रहे हैं, हीलिंग का मतलब है कि न केवल हम फिजिकली स्वस्थ, समझ लीजिए कोई व्यक्ति बीमार है 10 दिन के बाद वो ठीक हो गया उपचार के बाद, लेकिन हम यहाँ जो बात कर रहे हैं माइंड और बॉडी दोनों की हीलिंग की. कई बार फिजिकली तो हम हीलिंग अपने आप को देखते हैं कि हम स्वस्थ हैं, लेकिन मन से, इमोशन से, हमारे मन के अंदर कोई ना कोई ऐसी बात रहती है जिसके कारण हम अपने आप को स्वस्थ अनुभव नहीं करते. तो मैंने व्यक्तिगत जीवन में पाया, और जो काउंसलिंग करने का मुझे मौका मिलता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा मैं जो हॉस्पिटल के पेशेंट के काउंसलिंग के साथ साथ मुझे मौका मिलता है सबसे ज़्यादा डिफेंस के अंदर काउंसलिंग करने का, क्योंकि मैं उनके पैनल में हूँ, उनकी फैकल्टी हूँ. तो जब मैं आर्मी, बीएसएफ, सीआरपीएफ और एयरफोर्स, इन सब जितनी हमारी डिफेंस फोर्सेस हैं, उनमें सेशन लेने के बाद में जब हम उनको इंट्रोड्यूस करते, मैं अभी अभी आपको रिसेंट केसेस बताऊंगी कि मुझे जाना हुआ पुणे में और पंजाब में, वहाँ पर आर्मी के हमने सेशंस रखे हुए थे उन्होंने मेरे लिए, जिसमें मैंने विडोज़, आर्मी विडोज़ और ऐसी लेडीज़ के साथ काउंसलिंग की. उसमें से एक पेशेंट जो कैंसर की थी, और वो कीमो के लिए उनको जाना था, मैं अभी अभी का आपको एक्सपीरियंस करती हूँ हाउ द हीलिंग टेक्स प्लेस. और दूसरी जो एक पेशेंट थी जिसको कि काफ़ी समय से माइग्रेन था, और वो काफ़ी दवाइयाँ ले रही थी, तो हमने, जैसे मैंने उनको मेडिटेशन सेशन दिए, और स्पेसिफिक रूप से कि कैसे हम उस डिवाइन एनर्जी को मेडिटेशन के द्वारा, जब हम उस स्पेसिफिक पार्ट पर लेते हैं, फील करते हैं पॉजिटिव थॉट्स के साथ, तो हम
अपनी पेन को भी कम कर लेते हैं और अपने आप को बेहतर अनुभव करते हैं, तो मुझे बाद में उस पेशेंट जो मैं बता रही हूँ जो कीमो ले रही थी, तो उसने मुझे कहा कि मैडम आप मुझे कल कीमो लेने के लिए जाना है और आप मुझे मेडिटेशन सेशन दीजिए कि जिससे कि मैं अपने मन के भय को, जो मेरे मन के अंदर पास्ट की बातें आती हैं, उसको मैं भूल कर इसको मैं फेस कर सकूं। तो उस समय मैंने उनको जो मेडिटेशन सेशन दिया इसी पर स्पेसिफिक लेकर कि हम कैसे उस परमात्मा की शक्ति के द्वारा अपने अंदर वो हीलिंग पावर को लेते हैं और अपने डर को, अपने भय को कम करते, तो उसके साथ जब अफर्मेशन, ऑटो सजेशंस, विजुलाइजेशन के साथ बिठाया कि मैं स्वस्थ हूँ, मेरे सेल चार्ज्ड हैं और मैं अपने आप पे शक्तिशाली हूँ, इसके साथ जो उसने किया, और फिर वो उसने मुझे मैसेज भेजा और वो मैसेज में लिखा कि आई एम फीलिंग वेरी गुड एंड आई एम फीलिंग बेटर एंड बेटर, नाउ आई कैन बी मोर एंड मोर स्ट्रॉन्ग टू फेस द प्रॉब्लम्स व्हाट आई एम हैविंग। तो इस प्रकार के कई अनुभव हैं हमारे जीवन के अंदर कि ये हीलिंग वास्तव में होती है, ये हो रही है, जैसे कि हार्ट पेशेंट्स, हमारे डायबिटिक पेशेंट, साइकोसोमेटिक डिसऑर्डर के पेशेंट, डी एडिक्शन वाले जो चाहते हैं ये, तो इन सब में ये हीलिंग वास्तव में व्यक्तिगत रूप से हो रही है। एंड दे ऑफन से दिस हेल्प्स अस मोर देन मेडिसिन, सो मेडिटेशन इंस्टेड ऑफ मेडिकेशन। And can we invite one or two questions before we wind up? Is there anyone who wants to? You want to ask? कोई आपका प्रश्न हो तो पूछ सकते हैं, तो फिर नहीं तो हम आगे थोड़ा सा आपको wind up brief करेंगे। किसी बहन का कोई प्रश्न है? कोई पूछना चाहेंगे? तो जब तक आपका एक प्रश्न हो, मैं एक रियल प्रैक्टिकल आपको स्टोरी सुनाना चाह रही हूँ यहाँ पर, कि एक बार एक व्यक्ति की 70 साल की उम्र के अंदर एक्सीडेंट के द्वारा उसकी डेथ हो गई और उसका जो है पोस्टमार्टम भी हुआ, और जो डॉक्टर था वो बार बार उनकी डॉटर से ये प्रश्न कर रहा था कि आपके पिताजी को क्या प्रॉब्लम थी, वो क्या मेडिसिंस लेते थे। तो ये प्रश्न बार बार डॉक्टर ने उनकी डॉटर से किया, तो डॉटर ने जब 4-5 बार ये प्रश्न पूछा, हर बार उसने वही जवाब दिया कि कोई मेडिसिन नहीं लेते थे, कोई प्रॉब्लम नहीं थी। जब वो बार बार पूछ रहे थे तो उसने भी इरिटेट होके डॉक्टर ने कहा कि व्हाई यू आर आस्किंग मी दिस क्वेश्चन अगेन एंड अगेन, तुम मुझे ये बार बार प्रश्न क्यों पूछ रहे। तो डॉक्टर ने कहा कि आपके फादर की डेथ तो 10 साल पहले हो जानी चाहिए थी। कब हो जानी चाहिए थी? 10 साल पहले, क्योंकि आपके फादर की बॉडी के मैक्सिमम ऑर्गन्स ने काम करना बंद कर दिया था, लेकिन 10 साल वो क्यों आगे जिए, क्या आप बता सकते हैं? तो उनकी डॉटर ने कहा कि वो रोज एक वाक्य और स्टेटमेंट दोहराते थे, मैं आपको वो सुनाऊंगी और फिर हम दोहराएंगे अपने तरीके से। और वो प्रतिदिन ये कहते थे, डे बाय डे इन एवरी वे आई एम बिकमिंग बेटर एंड बेटर, बेटर एंड बेटर, बेटर एंड बेटर। थैंक यू। प्रतिदिन मैं स्वस्थ हो रहा हूँ और स्वस्थ हो रहा हूँ। तो लास्ट में हम 5 पॉजिटिव अफर्मेशंस आप सभी के साथ करेंगे। आप सभी भी अपने स्थान से खड़े हो जाएंगे, काफी समय से बैठे हैं। ये पॉजिटिव अफर्मेशंस का हमारे माइंड की हीलिंग, बॉडी की हीलिंग पर बहुत जबरदस्त असर होता है। तो राइट हैंड ऊपर ले लेंगे। डे बाय डे इन एवरी वे आई एम बिकमिंग बेटर एंड बेटर, बेटर एंड बेटर। आई एम द बेस्ट, आई लव माई सेल्फ, गॉड लव्स मी, आई एम हीलिंग माई सेल्फ,
My body is healthy. I can do best. Thank you very much. ये हमने आपको इसीलिए करवाई कि जब हम अपने माइंड के अंदर पॉजिटिव अफर में ये नहीं सोचिए, बैठिए प्लीज बैठ जाएंगे, ये नहीं सोचिए कि मैं स्वस्थ नहीं हूँ, मेरे को सिर में दर्द हो रहा है, लेकिन उसकी जगह हम पॉजिटिव सोचते हैं, तो आज से ही आप शुरुआत करेंगे। किस बात की शुरुआत करेंगे कि अपने माइंड में कैसी आप अफर्मेशंस देंगे, पॉजिटिव अफर्मेशंस देंगे। और ये हमने काफ़ी लोगों के साथ प्रतिदिन हम पॉजिटिव थॉट्स देते हैं मेडिटेशन में, और बहुत सारे मिरेकल हो रहे हैं, वंडर हो रहे हैं, जिस पर कई बुक्स लिखी जा सकती हैं, लेकिन समय के अनुसार। और हम आप सभी को भी धन्यवाद देंगे, क्योंकि हमारी सभी बहनें जो यहाँ बैठी हैं, जब आप यहाँ से वापस जाएंगे तो ज़रूर अपने स्थान पर, आप जहाँ पर भी हैं, प्रतिदिन आप जरूर अपने दिन की शुरुआत 5 या 10 मिनट मेडिटेशन से कीजिए। जब पेशेंट से मिले तो स्माइल से मिले, उनको एक पॉजिटिव होप दें, वाइब्रेशन दें, तो देखिए आपके पेशेंट्स कितने जल्दी ठीक हो जाएंगे। थैंक यू वेरी मच। So, Dr. Bini, give the momentum to the coordinator. Dr. Indu, a speaker. There's no more. I thought I also get one.